क्या आपका बच्चा बार बार सर्दी या खांसी से परेशान है? अक्सर पेरेंट्स कुछ आम गलतियां कर देते हैं। पहली, डॉक्टर से पूछे बिना खांसी की दवा दे देना। दूसरी, जैसे ही बच्चा ठीक लगे दवा बंद कर देना। तीसरी, बीमार बच्चे को स्कूल भेज देना। और कई पेरेंट्स बच्चे को पूरा आराम और गर्म तरल देना भूल जाते हैं। ये छोटी गलतियां ठीक होने में देरी कर सकती हैं। अगर सर्दी या खांसी 3 दिन से ज्यादा रहे तो पीडियाट्रिशियन से सलाह जरूर लें। डॉक्टर प्रियंका जैन, MBBS, MD प्रोफेसर एंड पेडियाट्रिशियन, बच्चों की विशेषज्ञ। अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए दिए गए इस नंबर पर कॉल करें।